आपके लिए लाता रहता हूँ टेक्निकल इंफॉर्मेशन, चाहे वो सिस्टम का रिलेटेड हो, चाहे वो किसी और टेक्निकल शोबे के रिलेटेड हो। तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ ये AK47, ये बैकलाइट कीबोर्ड है। तो आज हम इसका रिव्यू करेंगे। ये गेमिंग कीबोर्ड के लिए बहुत चीप प्राइस है इसकी, बिल्कुल मार्केट से आपको मेड इन चाइना ब्रांड है। ये मार्केट से आपको ये नॉर्मली कुछ 1500 से 1600 के दरमियान आपको नॉर्मल मिल जाएगा ये। तो इसका आज मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ। तो इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ये बिल्कुल लाइट वेट वजन है इसका। और दूसरे नंबर के ऊपर एक बैकलाइट कीबोर्ड है, इसके अंदर 3 से 4 लाइट्स हैं, जैसा कि पहले आपने ट्रेलर देख ही लिया है। अब इसका रिव्यू स्टार्ट करते हैं।